चलो यार, चिकन तो बन गया। अब जल्दी से ना नहा के आ जाते हैं और पानी ला लेते हैं पीने के लिए। पानी ला लेते भाई, पानी के लिए जाएंगे यहाँ चिकन कुछ भी खा जाएंगे, कुत्ता उत्ता आ जाता है यहाँ, कौन देखेगा चिकन को। अरे मैं रहूंगा भाई, मेरे ऐसे में चिकन को कोई हाथ लगा के दिखाए। जाओ तुम लोग नहा के आओ। ठीक है ठीक है। अरे आशीष भाई बहुत मजा आया यार नहा कर। हाँ यार। अरे चल रहे आदेश भाई, जल्दी से खाने का लगाओ, चलो है कि नहीं? हाँ यार। आदेश, ओ आदेश।